অলপ বেছি মৰম হোৱা নাই আজি হেল্লো ফ্ৰেণ্ডছ চাই পিছ ৰুম ইয়াত এখন বেলকনিও আছে গুড মৰ্ণিং ফ্ৰেণ্ডছ আমি এতিয়া গুৱাহাটী যাব ওলাইছোঁ সব হৈ গ'ল আমাৰ পেকিং চেকিং এতিয়া জাষ্ট লাষ্টত পৰ্দা টানা লাইট বন্ধ কৰা সেইবিলাক কামে আছেগৈ আৰু গুৱাহাটী অলপ কামৰ কাৰণেও যাওঁ আৰু কিছুমান মানে ইহঁতকো অকণমান আউটিঙৰ নিচিনা চাই থাকিম ব্লগটো ফ্ৰ'জেন প্লেনেট যাওঁ প্লেন আছে চ' এতিয়া আমি ওলাইছোঁ বোলা গুড মৰ্ণিং ফ্ৰেণ্ডছ তো আজ ফাইনেলি হমলোকা শুরু হো রা জার্নি ভি নেই হম লোক গুয়াহাটি যা রে ক্যু যা রে কুছ কাম হ্যাঁ হম লোক আর কুছ থোড়া সা ফান ভি করেঙ্গে ফ্রোজেন প্ল্যানেট যা রে কা প্ল্যান হ্যায় দেখতে কব হোতা হ্যায় তো দেখতে রহিয়েগা ব্লগ আভি হম লোক চলতে মোর ম্যাথমেটিক্যাল ক্যালকুলেশনের মতে আমি 6টা 7টা রাহি পাবো লাগে গুয়াহাটি আহি পাবো লাগে না গো পাবো লাগে তো আজ জেসে কি আপনাদের দেখে আমরা গুয়াহাটি যা রে হ্যাঁ আজ বহুত জ্যাদা ধূপ था रास्ते पे और बहुत ज़्यादा गर्मी थी। हालांकि गाड़ी के अंदर उतना फील नहीं होता है, हम लोग एसी लगा के जाते हैं, फिर भी जो बाहर मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड किया था तो आपको दिख रहा होगा कितनी ज़्यादा गर्मी है। आज बहुत ज़्यादा गर्मी है, बिल्कुल सनी डे है और स्काई भी बहुत ज़्यादा क्लियर है, पर दिमाग में लेके जा रहे हैं कि हम लोग घूमने जा रहे हैं ना, तो मतलब वो फील ही नहीं हो रहा था गर्मी वाला या कुछ भी, मतलब एक्साइटमेंट कुछ ज़्यादा ही था, स्पेशली बच्चों का, क्योंकि बहुत दिनों के बाद वो लोग बाहर निकल के आए हम लोग के साथ, तो उनको तो बहुत ज़्यादा ही आज मतलब एन्जॉयमेंट लग रहा था। থেংক ইউ, দেখিছা আমাৰ কিমান ৰয়েল ট্ৰিটমেণ্ট পাইছো, থেংক ইউ আংকেল, থেংক ইউ। আপুনিতো তেনেকৈ ৰৈ আছে, উপায় নাই, অঁ কিন্তু বৰ ৰ'দ, থেংক ইউ। দেখিলা কিমান ৰয়েল ট্ৰিটমেণ্ট পাইছো মই, চিকেনটো ইফালে দিলে হ'ব, কেনেকুৱা লাগিলে খানা ইয়াৰে, ভালেই লাগিলে,
ইমান গৰমত খুব ট্ৰেম্পলিন নাযাব বোলা ইমান ৰ'দ মই কেনেকৈ খোজ কাঢ়ি চোৱা চেণ্ডেলটো কিবা এটা কৰিব লাগে কেনেকুৱা লাগিছে গাড়ীত গৰম হৈ আছে আলামা আমলা ইয়াৰ পৰা লোৱা চিঙি লোৱা চিঙি লোৱা এটা গাড়ীখন পূৰা গৰম হৈ আছে গৰমত ৰখালোঁ খাইটো ভালেই লাগিলে ইয়াতে আৰু এতিয়া ওলাম এতিয়া যাম আৰু এতিয়া এতিয়া গুৱাহাটীতে ৰখিমগৈ চাগে অকল দুটা বেগ আছে और ये देखिए बिल्कुल क्लियर स्काई था. हम लोग लंच करके निकले फिर भी बिल्कुल ही क्लियर था और बहुत ज़्यादा गर्मी थी लेकिन बीच में आते आते एक जगह पे थोड़ी सी बारिश होने लगी थी तो थोड़ा सा लाइक अच्छा भी लग रहा था कि चलो बारिश हो रही है थोड़ा सा गर्मी कम हो जाएगा. गाड़ी के अंदर एसी तो रहता है फिर भी बाहर से जो धूप लगता है ना उसमें भी बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो फिर जर्नी में थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगता है. पर जब बारिश हुई ना तो बिल्कुल मन थोड़ा सा खुश हो गया था कि चलो बारिश हो गई है थोड़ा सा गर्मी कम हो गया है. এইবাৰ আমি গেষ্ট হাউচত দুটা ৰুম লৈছোঁ. এইটো এটা ৰুম, ইয়াত এখন বেলকনিও আছে. এইখন পাৰ এখন বেলকনি আছে আৰু ৰুমটো এনেকুৱা আছে. বেড আৰু কাপাৰ দিপা, এইফালে ৱাশ্ৰুম আৰু এখন মিৰৰ. দুটা এটা কাৰণেই লৈছোঁ যে এখন বেড চাওঁ আমি চাৰিটা নিজৰো তাত লাষ্ট টাইম আমাৰ বিৰাট গেম হৈছে. আচ্ছা এই চুপাৰ পৰিছা না কিয় অ' চাম আৰু সেইফালে আৰু এটা ৰুম আছে আমাৰ. এইটো এটা ৰুম বাট এই ৰুম দুটা আজিৰ কাৰণে আছে. আকৌ নহয় এইটো ৰুম আছে আমাৰ ওচৰত আছে. এতিয়া হাজবেণ্ডে কৈছে এটা ৰুমত এডজাষ্ট হ'লে আমি ইয়াতে থাকি দিওঁ এটা এৰি দিওঁ বাট আমাক চাই লওঁ কি হয়. চ' সেয়া এইটো এটা ৰুম আৰু এইটো এটা ৰুম. চ' আমি এতিয়া গেষ্ট হাউচৰ পৰা ওলালোঁ. একচুৱেলি আহি থাকোঁতে মোৰ এলাৰ্জি প্ৰব্লেমটো বহুত বেছি বাঢ়ি গ'ল. গোটেই ৰাস্তা মই এলাৰ্জি মেডিচিন খাই আহিব পাৰিছোঁ. একদম খজুতি খজুতি, হাতৰ তলুৱা ভৰি তলুৱা খজুতি. চ' হাজবেণ্ডে কৈছে গুৱাহাটী গৈছোঁ যেতিয়া একবাৰ তাতে দেখাই লওঁ. চ' ডক্টৰ এজনৰ এপইণ্টমেণ্ট লৈ থৈছোঁ আমি. এতিয়া ডক্টৰৰ ওচৰত যাম, তাৰপিছত মষ্ট প্ৰবলি তাৰপিছত তন্দ্ৰালি ঘৰত যাম আমি. চ' মেঁ একচুৱেলি মেঁ জব আই থি না ওহাঁছে তো মুঝে জার্নি মেই পুরা এলার্জি কা প্রবলেম হো গিয়া থা. বহু জাদা খুজলি খুজলি হো রা থা তো ওহাঁ পর ভি মেঁ ডক্টর কো দিখা হ্যায় আর আই জি মেঁনে দিয়া হুয়া হ্যায়. ফির ভি হাজবেন্ড নে বোলা কি ইয়াহাঁ পে একবার দিখা কে ইয়াহাঁ পে আই জি করেঙ্গে তো ফটাফট মিল জায়েগা তো পতা চল জায়েগা কি আই জি লেভেল মেরা কিতনা হ্যায়. তো উস ওজহ সে এক ডক্টর সে তন্দ্রালি নে হেল্প কিয়া হ্যায় অ্যাপয়েন্টমেন্ট লেনে কে লিয়ে. তো ডক্টর কো দিখায়েঙ্গে, ডক্টর কো দিখানে কে বাদ ফির তন্দ্রালি কে ঘর হি জানা হ্যায়, উসকে ঘর কে পাস হি হ্যায়. तो तंद्राली से मिलने का प्लान तो आज नहीं, आज का नहीं था हम लोग का. कल का प्लान था कि कल हम लोग डिनर एक साथ करेंगे क्योंकि उसका भी ऑफिस फिर खुला था आज. लेकिन जैसे उसने डॉक्टर का अपॉइंटमेंट फिक्स किया ना तो उसने बोला कि मेरे घर भी आ जाना एक बार. বহুত ভাল লাগিলে এনেকে চানাক প্লেন আহি ওলাই. ৰবা মই এনেকে লৈ লওঁ কি হ'ল আৰু মষ্টলি ডিনাৰ প্লেনটো নাছিলে হ'ব দিয়া আমাৰ খানা পিনা আৰু আমি চব খানা বনাইছোঁ.
মই কিবা হেল্প কৰি দিম নেকি এনে কাৰ্টি সাৰ্টি ধৰা নাই পিছত কি দিবা বাসন what is this বাসন মই চিনি পাওঁ আচ্ছা তোৰ পেপাৰ দিব দিব আচ্ছা আচ্ছা আমি এখনে চাম ওয়া ভাল লাগিছে নে হ'ব নে এটো মানে ওয়া ডিয়ার রে থ্যাংক ইউ বা থ্যাংক ইউ ওয়া হ'ব নে तो वो भी बेचारी ऑफिस से थक के हारी गई थी, तो मैंने उसको बोला था कि ठीक है हम लोग आ तो जाएंगे पर डिनर नहीं करते हैं, लेकिन वो कहाँ मानने वाली है, उसको तो नहीं मैं कुछ सिंपल ही घर पे बना दूँगी तुम लोग आ जाना। तो जैसे मैं गई तो उसने सब कुछ करके रखा था, और इस तरफ वो मेरे लिए अचार पैक कर रही है, वो बहुत ज़्यादा अचार बनाती है। तो मैंने बोला थोड़ा सा मुझे दे दो, मुझे अचार खाने का शौक़ है, पर हमेशा पता नहीं मुझसे क्यों अचार नहीं बन पाता है, जब भी मैं बनाती हूँ ना धूप नहीं होगा, अचार ख़राब हो जाता है, ऐसे कुछ हो जाता है। तो मैं जब तंद्रा लेके घर जाती हूँ थोड़ा सा अचार लेके आ जाती हूँ, तो वो मेरे लिए पैक कर रही है। इधर मैं थोड़ा सा उसको किचन में हेल्प किया, उसने सब कुछ करके ही रखा था, बस कुछ कुछ फ्राई करना बाकी था, उसी में मैं लगी हूँ। और पॉकी को बोला कि थोड़ा कैमरा पकड़ो यार, थोड़ा सा रिकॉर्ड करो, ये सारे हैप्पी मोमेंट्स होते हैं ना जो बाद में देख के बहुत अच्छा लगता है, उस टाइम पर तो हमको पता नहीं चलता, हम लोग बहुत मस्ती कर लेते हैं अपने आप से, लेकिन ये सारे मेमोरीज़ के लिए बहुत अच्छे लगते हैं बाद में देखना कि हम लोग कभी गए थे इस तरह से मिले थे, सडनली प्लान बना था, और सडन प्लान्स हमेशा ही अच्छे लगते हैं। अदरवाइज़ गुवाहाटी जब भी आती हूँ ना तो मैं तंद्राले से मिले बिना तो जाती ही नहीं हूँ कभी भी, लेकिन इस बार प्लान था कि हम लोग बाहर अच्छे से मिलेंगे, अच्छे से ड्रेसअप करके जाएंगे, डिनर करेंगे, लेकिन आज जो सडनली उसके घर गए तो वो प्लान में नहीं था, लेकिन अच्छा ज़रूर लगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो इधर तंद्राली किचन में लगी हुई है, और उधर मैंने सोचा कि थोड़ा सा सर्व करने में हेल्प कर देती हूँ। हम लोग की फैमिली अभी खा रहे थे, वो लोग थोड़ा सा देर से खाते हैं, तो हम लोग को उन्होंने बोला कि हम लोग पहले खा के हम लोग निकल जाते हैं, उसके बाद वो लोग करेंगे। तो मेरे बच्चों का थोड़ा सा खाने में रखड़ा होता है कि ये नहीं खाना वो नहीं खाना होता, तो मैंने सोचा मैं ही कर देती हूँ, क्योंकि तंद्राली को नहीं पता होगा वो कितना खाएंगे, क्या क्या खाएंगे। तो हम दोनों इस तरह से सर्व करने में लगे हैं, और इधर बच्चे अपने आप खेल रहे हैं। ऋषि तो बहुत ज़्यादा खुश था, और उसके बाद हम लोग खाना खाए, उसके बाद तंद्राली के अंकल आंटी मतलब उसके मम्मी पापा भी यहीं पर रहते, तो उनसे भी मिलने हम लोग गए थे, लेकिन वहाँ का मैंने कोई फुटेज शूट नहीं किया। उनसे मिले हम लोग, उससे मिलने के बाद फिर वहाँ से हम लोग चले आए। अच्छा बाय काले लक्ष्मण, बाय ऋषि, काले तो आपको मिला तो बस ऐसे ही, एकदम मैं नकुरो, ओ एकदम मैं नकुरो, हां मैं नहीं किया क्या, हां हमको का ही कल इधर गेस्ट हाउस और बिरात बेसी टायर्ड, हमें पखी पाई के फ्रेश हो लगा से रूम मत बाथरूम गई से हिंते और मैं फ्रेश हम अलग देर पद तार पद ब्लग तो आज दिन तो ब्लग तो आज इतने सामरी आशा आज ब्लग तो भल पासे और कैले आम प्लेन से फ्रोजेन प्लेनेट जा अपना लाम चाहिए कैले ब्लग तो और फ्रेंड्स अभी हम लोग आ गए हैं गेस्ट हाउस में वापस, और अभी ब्लॉग मैं यहीं पर ख़त्म करूँगी आज वाला ब्लॉग, होप आपको आज वाला ब्लॉग पसंद आया होगा। और पखी परी अभी फ्रेश हो रहे हैं, उसके बाद मुझे फ्रेश होना है, फिर सो जाएंगे, दिन भर थक गए हैं हम लोग, आज बहुत ज़्यादा ही एक्टिविटी वाला दिन गया है आज। और कल हम लोग का प्लान है फ्रोजन प्लैनेट जाने का, तो देखते रहेगा कल वाला ब्लॉग, कल का ब्लॉग भी इंटरेस्टिंग होने जा रहा है, कल वाला ब्लॉग स्पेशल, यस। सो बाय फॉर नाउ गाइस, गुड नाइट, आज के लिए गुड नाइट, और ब्लॉग भी यहीं पर ख़त्म करती हूँ। और अगर मेरा ब्लॉग आपको पसंद आया ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बाय फॉर नाउ गाइज़।